हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, फिटफाट होंगे। मैं हूँ तलाल ख़ान और आप देख रहे हैं पेट्स किंगडम। व्यूवर्स, जैसा कि मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में दिखाया था कि मेरे बजीज में जो ग्रे वाली फ़ीमेल थी उसने एग्स दिए हुए थे। तो व्यूवर्स, अब जो मेरी दूसरी फ़ीमेल थी जिसने बजीज में पहले 2 बेबीज़ निकाले थे, ये 2 व्यूवर्स, उस फीमेल ने फिर से एग्स दे दिए। बस आज ही दिया, अभी थोड़ी देर पहले एक अंडा। तो व्यूवर्स, चलिए आपको कॉलोनी में चल के दिखाते हैं। व्यूवर्स, आप इस फीमेल का एग देख सकते हैं। व्यूवर्स, ये पूरा दिन ऊपर बैठी रहती है। व्यूवर्स, मैंने इसके एग पे देखे, आप देख सकते हैं ब्लैक कलर का एक निशान लगा दिया था। व्यूवर्स, ये और भी एग्स देगी। चलिए व्यूवर्स, आपको दूसरी मटकी दिखाते हैं। व्यूवर्स, आप ये मटकी देख सकते हैं, खाली है लेकिन इसमें फीमेल जाती है। व्यूवर्स, आप देख सकते हैं उसने अंदर चीज़ें भी रखी हुई हैं और उसके पैर भी पड़े हैं एग्स देने के लिए। व्यूवर्स, आप देख सकते हैं इस फीमेल ने भी एग दे दिया है। व्यूवर्स, ये भी ऊपर बैठती है एग के। व्यूवर्स, इंशाल्लाह इसमें से बेबी निकलेगा और ये और भी एग देगी। तो ओके व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अल्लाह हाफ़िज़।